में सलाम का जवाब दिया तो मलकुल मौत ने कहा कि या रसूल अल्लाह, आप पहली हस्ती हैं जिन्हें मैं सलाम कर रहा हूँ। आपसे पहले मैंने कई नबियों की जानें निकाली हैं, किसी को सलाम नहीं किया। आप पहले हैं जिनको मैं सलाम कर रहा हूँ। या रसूल अल्लाह, आप पहले हैं जिन्हें आपके रब ने कहा मेरे नबी से पूछ कर अंदर जाना, बगैर पूछे मत जाना। आप पहली हस्ती हैं। आपके रब ने कहा आना चाहे तो ले आना, वरना छोड़ के आ जाना। आपने कहा कि अगर मैं कहूँ तो मेरी जान निकालोगे? कहा जी हाँ, ज़रूर निकालूंगा। तो आपने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को देखा और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि या रसूल अल्लाह, अल्लाह आपकी मुलाकात के शौक़ में है। आपके वेलकम के लिए अल्लाह सुब्हान व तआला ने सातों आसमान के फरिश्तों को इकट्ठा किया हुआ है। सुभान अल्लाह। इस वीडियो को एक ज़रूर लाइक दीजिएगा। जज़ाकल्लाह खैर।